अगर आपको भी लगता है कि एक हवाई जहाज उड़ाने के लिए पेट्रोल पंप वाले फ्यूल की जरूरत पड़ती है तो आप एकदम गलत हैं। देखो, एक नॉर्मल हवाई जहाज 900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ती है। इसको हर 1 किलोमीटर आगे बढ़ने के लिए 12 लीटर तेल की जरूरत पड़ती है और इसको 1 घंटे की उड़ाई के लिए मिनिमम 14,000 लीटर तेल की जरूरत पड़ती है। क्योंकि जिस ऊंचाई पर यह उड़ती है उस ऊंचाई पर भी इसको खुद को मेंटेन करना पड़ता है, जिसमें फ्यूल की जरूरत पड़ती है। लेकिन ये फ्यूल ना तो पेट्रोल होता है और ना ही डीजल होता है। इन हवाई जहाज़ों के लिए एक अलग टाइप का फ्यूल बनाया जाता है जिसे जेट फ्यूल कहते हैं। जेट फ्यूल एक ऐसा फ्यूल होता है जो कि स्पेशली हवाई जहाज उड़ाने के लिए ही बनाया जाता है और ये जो जेट फ्यूल होता है ये अदर फ्यूल से काफी ज्यादा महंगा होता है।